सलाम वालेकुम अतीक भाई। वालेकुम सलाम। और अतीक भाई क्या आया नया? जैकार्ड जैकार्ड कुर्ता पैजामा आया, देखो नया, ये जैकार्ड कपड़े में है। कलर्स भी मिल जाते हैं इसमें, वाइट भी मिल जाता। ये जैकार्ड रहेगा। कलर्स बताओ इसके, ये कलर्स रहेंगे कलर। ये वाइट भी रहेगा इसका। वाइट में तीन चार डिजाइन रहेंगे इसके, अलग अलग डिजाइन रहेंगे वाइट में। ये पूरे कलर्स रहेंगे उसके। ये भी एक कलर्स देखो आप, ये एक कलर है देखो, जो मैं पहने हुआ हूँ वही कलर है, यही कलर रहेगा। ये देखो आप कलर्स, व्हाइट में भी अलग अलग डिजाइन है उसमें, एक और दो डिजाइन और है। ये भी एक डिजाइन है इसमें, ये एक डिजाइन है। इसके तीन कलर मिलेंगे। ये व्हाइट में ये अलग कंट्रास्ट डिजाइन रहेगा, इसके भी तीन डिजाइन मिलेंगे। ये व्हाइट में रहेगा, इसके भी तीन डिजाइन अलग अलग मिलेंगे। और बाकी के कलर्स यहाँ है, देखिए आप, ये पूरे कलर्स रहेंगे इसके, पूरे डिजाइन रहेंगे, कलर्स रहेंगे इसके।